मिसेस बोलो रॉय, कौन आंटी आज आप अच्छे मूड में नहीं लग रहे मुझे। है। अरे पूरे मूड कोई ये ठीक लगा लेंगे। नहीं आप शायद थोड़ा डार्क में है तो मुझे शायद इतने अच्छे से नजर नहीं आ रहा। हाँ अब ठीक है, लाइट आ गई। सो लाइक आई सेड टुडे वी हैव टुडे वी आर काइंड ऑफ लुकिंग एट द फाइनेंशियल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ एंड ऑल्सो हाउ द इकोनॉमी इज गोइंग टू गेट अफेक्टेड। So within a few minutes, I will just have a guest speaker on stage here, and I know we had one more topic on finances, which was more on the investment point of view. But मुझे किसी ने कहा था कि नहीं हमें economy के बारे में भी जानना है, and you know how this is going to have an impact on everything that's happening around us. So today we have someone with us who will be giving us all this information. So, जैसे हमने ये भी देखा है कि चाइना का एनुअलाइज जीडीपी जो है इट हैज फॉलन डाउन बाय 35% एंड डिस्पाइट ऑल द स्टिमुलस यूएसए एंड यूरोप विल प्रोबेबली बी हैविंग अ ग्रोथ रेट दिस ईयर एंड जो ग्लोबल इम्पैक्ट है हमारे इकोनॉमी पे इट विल क्लियरली बी वेरी सिग्निफिकेंट इन हाउ आर इकोनॉमी इज गोइंग टू यू नो लाइक गेट अफेक्टेड। And since the coronavirus outbreak, stock markets have fallen considerably, which is kind of worrying a lot of people. And the stock market is going to be volatile for a while till at least this lockdown and till the economy is being affected. And you all must be wondering, अगर ये सब कुछ हो रहा है, so how is it going to be affecting and impacting you all? So though I am incapable of answering all these questions, but I am very fortunate to have with us today somebody. Personal financial planning. Someone who's from his core trying to improve financial literacy in India. Someone who's closely working with the government of India as a financial expert in making Jaipur a smart city. Someone who has handled a myriad of respectable posts in various reputed organizations. And in addition to all this, he is now running his own organization, which is known as Money Logist, which advises more than 300 clients on their personal financial planning. He's an alumni of Sri Ram College of Commerce and a master's from University of Delhi. So with this, let me welcome Mr. Avdesh, who will be putting some light on the topics that I just kind of discussed with you about the economy and the financial impact of it on our personal life. Mr. Avdesh, over to you and a very warm welcome to you. And thank you for coming here on this platform. And hello. Yeah, I can hear you too. Thank you. Yeah. So you can just yes. धन्यवाद नमस्कार सभी लोगों को मैं प्रणाम करता हूँ नमस्कार नमस्कार सर और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों से बातें करके मैं म्यूट पे था थोड़ी देर आप लोगों की बातें सुन रहा था और बड़ा मजा आ रहा था मुझे आपका कन्वर्सेशन सुन के that is the socializing we do on this platform because of the lockdown we all can't meet up so this is our way of socializing on Mo TV saying hello to each other meeting each other seeing each other and of course getting some form of information which is very relevant to us so thank you so much for being here and we're really looking forward to the knowledge that you will be able to give us I will try to help Ritu whatever I know and thank you so much for inviting and I really appreciate this I'll straight away start with my presentation maine is sir maine is tarah se apni presentation ko rakhne ki koshish ki hai कि मैं इसको जितना सिंपल तरीके से समझा सकूं मैं वो कोशिश करूंगा पर थोड़ा सब्जेक्ट ऐसा है फाइनेंस के कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो ग्राफ्स हो जाती हैं नंबर्स हो जाते हैं
तो अगर मुझे क्षमा करिएगा अगर बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, और प्लीज क्वेश्चन पूछ लीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा जितना मेरे पास जो भी मुझे आता है मैं कोशिश करूंगा मैं सबको सेटिस्फाई कर सकूं। मैं अपनी स्क्रीन शेयर से शुरू करता हूं, मैं स्क्रीन शेयर करता हूं और उस पे फिर एक एक सब्जेक्ट पे हम बात करते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपके रिटायरमेंट फाइनेंसेस से इससे रिलेट कर सकूं, ओवरऑल सिचुएशन जो अभी हमारे पास हो रही है इकोनॉमी की और पर्टिकुलरली हमारे देश में, और हम ऑल्सो कोशिश ये भी कोशिश करेंगे कि हम समझ सकें कि एज ए रिटायरी आपको क्या एक्शन लेने चाहिए जिससे आप अपने को मैक्सिमम हम प्रोटेक्ट कर पाए। I will just Gaurav, can we just mute everyone? Yeah, thank you. अभी जैसे रितु ने बात की थी ग्लोबल ग्रोथ का क्या सिनेरियो है, कल ही IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है उसकी प्रोजेक्शंस आई हैं और उन्होंने कहा है कि ग्लोबली 3% का कॉन्ट्रैक्शन होगा ग्रोथ में, मतलब हमने जितना पूरी दुनिया का प्रोडक्शन था उसको 3% कम रहेगा 2021 में इस साल में, और हमारे देश का प्रोडक्शन 2% बढ़ेगा। तो हम ग्लोब से तब भी अच्छा करेंगे, हम 5% बेटर हैं दुनिया से, लेकिन तब भी हम हमारा भी नुकसान है, तो ऐसा नहीं है कि हम हमारा कोई नुकसान नहीं होगा। हमारी ग्रोथ जो 5-6% रही है पिछले कुछ सालों में वो 2% पे आ जाएगी। एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन खराब रहेगी, सर जो जितना नीचे है आर्थिक स्थिति में उसको उतना ज्यादा नुकसान होगा, जो डेली वेजेस अर्नर है उसको सबसे ज्यादा नुकसान होगा। जितना हम नीचे हैं इकोनॉमिक लैडर में उतना अमंग द वर्किंग पॉपुलेशन उनके लिए उतना मुश्किल होगा समय गुजारना। और इस समय गवर्नमेंट की फाइनेंशियल सिचुएशन भी बहुत अच्छी नहीं है, मतलब गवर्नमेंट की खुद की फिजिकल डेफिसिट काफी ज्यादा हो चुकी है, गवर्नमेंट के पास इतना पैसा है नहीं कि वो ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा स्पेंड कर सके, ऐसा नहीं गवर्नमेंट कर नहीं सकती है लेकिन शायद उतना न कर पाए क्योंकि बाकी देशों में जैसे US ने अपनी GDP के 10% का पैकेज दिया है, जापान ने GDP के 20% का पैकेज दिया है अपनी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, भारत के लिए ऐसा करना थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि ये बहुत ज्यादा हो जाता है हमारे लिए। हमारी एग्रीकल्चर भी थोड़ी स्ट्रेस में आएगी, इस बार प्रोडक्शन काफी अच्छा था एग्रीकल्चर का, रबी क्रॉप बहुत अच्छी होनी चाहिए थी, क्रॉप अच्छी हुई है लेकिन अभी ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज नहीं है क्योंकि ना रेलवे चल रही है, इवन रोड ट्रांसपोर्टेशन इंटरस्टेट ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, शायद 20 तारीख से थोड़ी सी सिचुएशन ईज हो जाएगी लेकिन फूड ट्रांसपोर्ट नहीं, जो फसल उग के खेतों में पड़ी हुई है वो ट्रांसपोर्ट नहीं हो पा रही है, इसलिए किसान की भी आमदनी नहीं होगी और हमारे यहाँ फूड प्राइसेस भी थोड़े बढ़ सकते हैं अगर ये सिचुएशन इमीडिएटली ठीक नहीं हुई 8-10 दिन के अंदर। सर ये एक इंडिकेटर है जो कि इकोनॉमिक स्टेटस दिखाता है किसी भी देश का, ये है इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन। तो ये चार्ट ये दिखाता है कि हफ्ते दर हफ्ते हमारे यहाँ इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कैसा रहा है पिछले साल के कंपैरिजन में। तो अगर यहाँ पे देखें कि जनवरी के फर्स्ट वीक में हमारा 1% ज्यादा था इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पिछले साल से, उसके बाद हम 1% पे थे, यहाँ हमारी ग्रोथ अच्छी थी क्योंकि ठंड इस बार ज्यादा पड़ी थी, 9% ग्रोथ थी हमारे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में, यहाँ 6% ग्रोथ थी और ऐसे। और जैसे ही थोड़ा सा कोरोना का इम्पैक्ट देश में आना शुरू हुआ इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कम होना शुरू हुआ क्योंकि ऑफिसेस कम चल रहे थे, इंडस्ट्रियल भी कम चल रही थी, और जब लॉकडाउन डिक्लेयर हुआ है जिस दिन से 24 मार्च से, तो आप देखिएगा मार्च के लास्ट वीक में हमारे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन इतना कम हो गया है पिछले साल के अपेक्षा। तो ये एक इकोनॉमी दिखाता है कि किस तरह की हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज कितनी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, कितनी सुस्त पड़ी हुई है। पर अच्छी खबर हमारे लिए है, हमारे देश के लिए जो अच्छी खबर यह है कि क्रूड ऑयल प्राइस बहुत गिरे हैं, क्रूड ऑयल मतलब कच्चे तेल का दाम जो दुनिया में है। तो वीडियो भी आ रहा है, अच्छा हां वीडियो आ तो रही है। कच्चे तेल के दाम काफी गिरे हैं, तो कच्चे तेल के दाम इस समय बीच में तो करीब $25 के आसपास भी चले गए थे कच्चे तेल के दाम,
लेकिन इस समय करीब 32-33 से 32 डॉलर के बीच में चल रहे हैं कच्चे तेल के दाम। तो कच्चे तेल से हमें बहुत फायदा होता है, क्योंकि एक तो कच्चा तेल हमें 85% इम्पोर्ट करना पड़ता है बाहर से, तो हमें डॉलर बहुत पे करना पड़ता है, हमारे लिए बड़ा इन्फ्लेशनरी होता है कच्चा तेल का प्राइस बढ़ना, पूरे देश में इन्फ्लेशन बढ़ता है। और एक बॉल पार्क एक एस्टिमेशन ये है, और दिस इज इकोनॉमिकली कैलकुलेटेड, कि $10 अगर कच्चे तेल का भाव गिरता है तो हमारे महंगाई 0.4% कम होती है, और अगर $10 बढ़ता है तो 0.4% बढ़ जाती है। तो अभी हुआ है कि कच्चे तेल का भाव $20 से $25 कम हुआ है, $60 के आसपास चल रहा था, $25 से $30 एक्चुअली कम हुआ है। तो इससे हमारे देश में इन्फ्लेशन थोड़ा कम रहेगा आने वाले समय में, कच्चे तेल का भाव अगर कम रहता है, क्योंकि इसका मल्टीपल इम्पैक्ट पड़ता है। कच्चे तेल से ट्रांसपोर्टेशन महंगा होता है, ट्रैवल महंगा होता है तेल के भाव होने से, तो ये सारी कॉस्टिंग कम हो जाती है, सभी गुड्स के प्राइसेस कम आते हैं कच्चे तेल के कम होने से। हम वी आर द फोर्थ लार्जेस्ट इम्पोर्टर ऑफ क्रूड ऑयल, तो एट मैक्रो लेवल हमारे गवर्नमेंट फाइनेंसेस में भी काफी इम्प्रूवमेंट आता है। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि इंडिया हमेशा से एक इम्पोर्ट इकोनॉमी रहा है, मतलब हमें सामान ज्यादा मंगाना पड़ता है, हम एक्सपोर्ट कम करते हैं, हम जितना मंगाते हैं उससे कम एक्सपोर्ट कर पाते हैं, तो हमें हर साल डॉलर पे करना पड़ता है किसी और दूसरे देशों को, ज्यादातर हमें कच्चे तेल के लिए डॉलर पे करना पड़ता है। मार्च के महीने में इंडिया वॉज अ एक्सपोर्ट सरप्लस इकोनॉमी, मतलब हमने हमारा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से कम था, और शायद ये सिचुएशन कुछ महीनों तो रहेगी, तो इसलिए हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी बहुत अच्छा हो गया है। इस समय आरबीआई के पास $470 बिलियन पड़े हुए हैं इस समय, तो हम किसी भी तरह का इम्पोर्ट पे कर सकते हैं, तो हमारी फॉरेन एक्सचेंज सिचुएशन बहुत अच्छी है, हमारी इन्फ्लेशन सिचुएशन भी आगे थोड़ी अच्छी रहनी चाहिए। ये सर ये ट्रेजरी है रिपो रेट की। रिपो रेट क्या होता है, जिसपे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बाकी सारे बैंकों को पैसा देता है इस इंटरेस्ट रेट पे, और ये एक इंडिकेटर है इंटरेस्ट रेट का इकोनॉमी में। तो रिपो रेट अगर गिरता है तो सारे सभी चीजों के बोरोइंग के और लेंडिंग के सभी के आपके डिपॉजिट्स के या होम लोन के सबके रेट घटते हैं, और अगर रिपो रेट बढ़ाता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो रेट बढ़ते हैं। और अगर आप ये ग्राफ देखें तो रिपो रेट धीरे धीरे घट रहा है, अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 15-20 दिन पहले 75 पैसे कम किया था रिपो रेट, 5.15 से 4.4% कर दिया है रिपो रेट। तो इस वजह से सारे आप हमारे डिपॉजिट्स के रेट कम हुए हैं, सारे लेंडिंग रेट के होम लोन बोरिंग सभी रेट कम हुए हैं, और इसका इम्पैक्ट कई लोगों हम सब पे पड़ा है। तो अगर हम ये देखें कि ये स्मॉल सेविंग रेट्स हैं जो रिसेंटली गवर्नमेंट ने चेंज किए हैं 1st of April से, जो पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट होती है, जो सीनियर सिटीजन अकाउंट्स होते हैं जिसपे आप लोगों ने कुछ लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया होगा, वहाँ पे 8.6% का रेट मिला करता था, जो कि अभी नए डिपॉजिट आप करेंगे तो आपको 7.4% का रेट मिलेगा, 1.2% का कट किया है सरकार ने। तो सभी तरह के डिपॉजिट इवन बैंक की FD के रेट कम हो रहे हैं, और आगे आने वाले समय में और कम होंगे बैंक की FD के रेट, क्योंकि रिपो रेट काफी कम किया है RBI ने लास्ट 15 दिन पहले। तो इसका इम्पैक्ट धीरे धीरे हमें FD और बाकी सारी जितने फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट होते हैं या कंपनीज की डिपॉजिट में आपने पैसा लगाया है, किसी भी तरह का बॉन्ड तो अगर परचेज किया है, तो उसके इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे नीचे आ जाएंगे। तो इंटरेस्ट रेट नीचे आने से स्पेशली रिटायरीज पे क्या इफेक्ट पड़ता है, जो अगर आप लोग हमें से कई अगर कोई भी इंटरेस्ट अर्निंग इंटरेस्ट पे जिसका घर चल रहा होगा, इंटरेस्ट अर्निंग की वजह से अगर आप अपना घर चला रहे हैं तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है, तो इसको समझने के लिए एक सिंपल सा एग्जांपल है यहाँ पर। अगर आपने 1 करोड़ रुपया बैंक डिपॉजिट रखा है और आपको 7.5% का ब्याज मिलता है उसपे, 7.5% का, तो आपको 7,50,000 रुपये साल का मिल जाता है उस पैसे से। लेकिन अगर ये इंटरेस्ट रेट 1% ड्रॉप हो जाता है और अब आपको 6.5% मिलता है, तो आपको 6,50,000 रुपये मिलता है, आपको 1,00,000 रुपये का नुकसान हो जाता है। तो ये ड्रॉप 13.3% है, मतलब आपने 7.5 लाख रुपए पे 1,00,000 रुपए का लॉस कर दिया अगर इंटरेस्ट रेट ड्रॉप होने की वजह से, दैट्स अ डिडक्शन ऑफ 13.3% इन योर इनकम। तो भले ही ब्याज का रेट 1% कम हुआ है, लेकिन हमारा इनकम लॉस
कहीं ज्यादा हुआ है 13.3% से। सो जब ब्याज के रेट बढ़ते हैं तो एक्चुअली जो लोग फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट पे से अपना घर चलाते हैं या जिनकी इनकम डिपेंडेंट होती है इंटरेस्ट पे, उनको फायदा होता है, और जब ब्याज की रेट घटते हैं तो उनको नुकसान होता है। और ब्याज की रेट काफी कुछ इन्फ्लेशन से लिंक्ड होती है, तो अगर इन्फ्लेशन इकोनॉमी में घटता है तो ब्याज की रेट घटेंगी, इन्फ्लेशन बढ़ता है तो ब्याज की रेट बढ़ेंगी। तो भले हमें इन्फ्लेशन किसी को पसंद नहीं है, हमें से किसी को महंगाई अच्छी नहीं लगती है, लेकिन एक्चुअली महंगाई उन लोगों की दोस्त है जो इंटरेस्ट इनकम पे जीते हैं, क्योंकि महंगाई बढ़ने से इंटरेस्ट रेट बढ़ता है और उनकी इनकम काफी तेजी से बढ़ती है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है और ये 20-21 साल का डेटा है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, और ये दिखाता है कि स्टॉक मार्केट्स ने हमेशा क्राइसिस के टाइम पे कैसे रिएक्ट किया है, उसके बाद कैसे रिएक्ट किया है। आप लोगों में से कुछ लोग होंगे जिन्होंने इन्वेस्टमेंट काफी समय से किया होगा स्टॉक मार्केट में, और आपका एक्सपीरियंस भी रहा होगा खुद का मार्केट में। तो मैं हिस्टोरिकली देखता हूँ, 2000-2001 में जब ये .com बबल के क्राइसिस हुए थे यूएस में, सारी टेक कंपनी, छोटी टेक कंपनीज काफी क्रैश किए थे उनके प्राइसेस टेक्नोलॉजी कंपनीज के, तो उस समय उस साल में हमारा मार्केट एक साल 21% और उसके अगले साल 18% गिरा था। तो ये नुकसान हुआ था लोगों को जिन्होंने भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया हुआ था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद के 6 सालों में मार्केट ने 226% रिटर्न दिया, तो डबल से भी ज्यादा, 5-6 सालों में डबल से ज्यादा हुआ मार्केट। और ये साल है 2008 का, आप में से कई लोगों को याद होगा लेहमान ब्रदर क्राइसिस का जो यूएस में हुआ था। दुनिया के काफी बहुत बड़े बड़े बैंक, 3-4 बैंक बंद हो गए, बारिंग्स करके एक बहुत बड़ा बैंक था, लेहमान ब्रदर था जिसको बंद होना पड़ा, सिटी बैंक भी काफी क्राइसिस में था, AIA जो टाटा के साथ जिसका टाई अप है हमारे देश में वो भी क्राइसिस में थे, उसको बेल आउट किया गया था गवर्नमेंट, यूएस गवर्नमेंट ने बेल आउट किया था सिटी बैंक को और टाटा को, कुछ और बैंकों को बेल आउट किया था, बट काफी बैंक, दुनिया के बहुत बड़े बड़े बैंक एक्चुअली बंद हो गए थे, उनको बहुत ज्यादा लॉस हुआ था और उनको बंद होना पड़ा था। और उस साल में स्टॉक मार्केट, हमारे देश का स्टॉक मार्केट 52% गिरा था। ये 31 मार्च का डेटा है हर साल के एंड का, 31 मार्च तो 2007 से लेके 31 मार्च में हमें 52% का नुकसान हुआ था। बस करके अगले 2 सालों में फिर हमें 100% की ग्रोथ मिली बाजार में, फिर 2011 में 25% का नुकसान हुआ था और अगले 3 सालों में 65% ग्रोथ हुई। और अब हम इस टाइम में हैं, इस साल 31 मार्च 2019 से लेके 31 मार्च 2020 में 31% का ड्रॉप है मार्केट में, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में 31% का नुकसान। तो नुकसान के बाद प्रॉफिट आता है अगले साल, अगले अगर हम थोड़े से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है 3-4 साल भी कर सकते हैं, तो ये बहुत अच्छा वैल्यूएशन है मार्केट का, और मार्केट स्टॉक मार्केट में डेफिनेटली यहाँ से बहुत अच्छा रिटर्न देगा, एंड दिस इज प्रूवन हिस्टोरिकली। पर ये है कि हमें अपने इमोशन पे कंट्रोल रखना चाहिए और लॉस बियर करके थोड़ी देर मार्केट में पेशेंस के साथ रुके रहना चाहिए। सर ये प्राइस अर्निंग रेशियो का चार्ट है, इस चार्ट को दिखाने से पहले मैं एक्सप्लेन करता हूं कि प्राइस अर्निंग रेशियो होता क्या है, जिससे हम इसको बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। प्राइस अर्निंग रेशियो किसी भी कंपनी का शेयर प्राइस मार्केट में डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर, अर्निंग पर शेयर मतलब हर इस शेयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना है। तो अगर किसी का टिपिकल मैं HDFC बैंक का एग्जांपल लूं, 900 रुपए पे ट्रेड कर रहा है और वो 20 रुपए पर शेयर कमाता है, तो उसका प्राइस अर्निंग रेशियो 900 डिवाइडेड बाय 20 45 हो जाता है। तो ये एक सिंपल से एग्जांपल है, अगर किसी भी शेयर का प्राइस 200 रुपए है और हर शेयर पे उसका नेट प्रॉफिट उस कंपनी का 10 रुपए है, तो पी रेशियो 20 होता है 200 डिवाइडेड पे। सिमिलरली अगर 200 रुपए शेयर प्राइस है और 5 रुपए अर्निंग है, तो पी रेशियो प्राइस अर्निंग रेशियो 40 हो जाता है 200 डिवाइडेड बाय 5। ये हमारी ट्रेजरी है प्राइस अर्निंग रेशियो की, 2006 से ये ग्राफ है। एवरेज मार्केट का प्राइस अर्निंग रेशियो करीब 20 के आसपास रहता है, 20-21 के पास रहता है हमेशा मार्केट का प्राइस अर्निंग रेशियो। पर अभी आप लास्ट में देखेंगे कितना सिग्निफिकेंट ड्रॉप है, और हम 31 मार्च का डेटा है फाइनेंशियल ईयर
अभी खत्म हुआ है और कंपनीज धीरे धीरे अपनी अर्निंग डिक्लेयर कर रही हैं। तो अभी हम करीब 15 प्राइस अर्निंग रेशियो पर बैठे हैं जो कि एवरेज 20 होता है। तो हम एवरेज से 20 से 25% डिस्काउंट पे बैठे हुए हैं मार्केट प्राइस अर्निंग रेशियो पे। इसका मतलब मार्केट काफी चीप है, वैल्यूएशंस बहुत चीप है और मार्केट जितना गिरा है वो बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है इन्वेस्टमेंट्स के लिए। अब इसका हमारे पर्सनल ये तो मैंने इकोनॉमिक सिचुएशन एक्सप्लेन की और थोड़ा मार्केट सिचुएशन फिक्स्ड इनकम और इक्विटी की रिलेटेड एक्सप्लेन की है। अब स्पेसिफिक इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, तो और जितनी रिस्की एसेट्स होती हैं, प्रॉपर्टी हो गई, स्टॉक्स हो गए, म्यूचुअल अगर इक्विटी म्यूचुअल फंड्स हो गए, तो इनके प्राइसेस ऑलरेडी गिरेंगे। प्रॉपर्टी के प्राइसेस, प्रॉपर्टी बहुत इलिक्विड हो जाती है, मतलब ट्रांजेक्शन नहीं होते हैं प्रॉपर्टी में, और कई जगह रेंटल लॉस भी होगा क्योंकि लोग वो छोड़ दे, जो अगर किसी ने प्रॉपर्टी अपनी रेंट पे दी हुई है तो शायद वो बिजनेस वायबल नहीं रहेंगे और लोग रेंटल नहीं पे कर पाएंगे, तो फिर वो शायद वो प्रॉपर्टी छोड़ दें या प्राइसेस इतने कम हो जाएंगे रेंटल के कि रेंटल रिटर्न्स भी थोड़े कम हो जाएंगे कम से कम कुछ 1.5-2 साल के लिए। एफडी और अदर फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट, कोई बॉन्ड हो गया और कोई इसी तरह के डिपॉजिट्स अगर आपने कर रखी हैं तो उस पर भी रिटर्न धीरे धीरे कम होंगे। जब भी आप इसको रिन्यू कराने जाएंगे आपको शायद पिछली बार से 1.5% का भी रिटर्न मिलेगा। पर महंगाई कम रहेगी, इन्फ्लेशन कम रहेगा, हो सकता है 1-2 महीने ज्यादा रहे लेकिन उसके बाद पूरे साल में हमें इन्फ्लेशन कम देखने को मिलेगा। एसेट प्राइस रिकवरी में थोड़ा टाइम लगेगा, इवन स्टॉक मार्केट को रिकवरी में टाइम लगेगा, इवन प्रॉपर्टी प्राइसेस वगैरह में लिक्विडिटी या ट्रांजेक्शन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, रेंटल थोड़े ड्रॉप होंगे और रेंटल को भी रिकवर करने में थोड़ा समय लगेगा। बट कैश इज किंग, आई एम सेइंग कैश इज किंग कि अगर आपके पास लिक्विडिटी है, अगर आपके पास कैश है इन्वेस्ट करने के लिए, तो ये बहुत अच्छा समय है। आपको बहुत एसेट्स, एक बार लॉकडाउन खुलेगा कई चीजें बहुत कम प्राइस में मिलेगी, बहुत बहुत एसेट्स, बीट प्रॉपर्टी, स्टॉक मार्केट ऑलरेडी कम प्राइस पे है, तो आपको ये सारी एसेट जो रिस्की एसेट्स होती हैं वो बहुत कम प्राइस पे आपको मिलेगी मार्केट। कुछ लोग रिस्क कवर्स होते हैं, वो रिस्की एसेट्स में नहीं डालना चाहते हैं, वो फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट पे ही रहना चाहते हैं। पर हमने देखा है कि सिनेरियो क्या हुआ कि फिक्स इनकम में भी आपका एफडी में हो गया या स्मॉल सेविंग में हो गया रेट कम होते जा रहे हैं और फ्यूचर में और कम होंगे, तो उससे रिटायरीज की इंपैक्ट पे, इनकम पे काफी इंपैक्ट पड़ता है। तो उसका अल्टरनेटिव क्या है, उनके डेट म्यूचुअल फंड्स में डेट फंड भी होते हैं। हम लोग हमेशा, आप कभी भी म्यूचुअल फंड से आप मार्केट सोचते हैं तो हम हमेशा इक्विटी मार्केट सोचते हैं, पर एक्चुअली डेट मार्केट इक्विटी मार्केट से डबल साइज का है और इसका बहुत अच्छा यूज किया जा सकता है डेट मार्केट का। स्पेशली रिटायरीज को डेफिनेटली करना चाहिए डेट मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स एक फाइनेंशियल प्लानर से पूछ के। डेट मार्केट में अभी भी आपको बेटर रिटर्न मिलेंगे, अभी अपॉर्चुनिटी है डेट मार्केट में कि आप अपने रिटर्न लॉन्ग टर्म के लिए रिटर्न आप अपने प्रोटेक्ट कर सकते हैं और डेट मार्केट काफी सेफ होता है। हम लोग को लगता है कि डेट ये एक स्पेकुलेटिव मार्केट, उतना स्पेकुलेटिव मार्केट नहीं है और डेट मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट होते हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड के इन्वेस्टमेंट होते हैं जो सबसे सेफ इंस्ट्रूमेंट है देश में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड से सेफ कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड होते हैं, पब्लिक सेक्टर के बॉन्ड्स होते हैं, बैंक की सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स होती हैं। तो सर इसमें होता क्या है कि जब हम बैंक में जाते हैं डिपॉजिट करने के लिए या किसी पब्लिक सेक्टर का हम कोई फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट लेते हैं तो हमें एक रैक रेट, हमें एक रेट दिया होता है, वो रेट मिल जाता है। लेकिन जब एक म्यूचुअल फंड जाता है तो वो निगोशिएट करने की पोजीशन में होता है, वो 200-300 करोड़ रुपए लेके जाता है खरीदने के लिए, तो वहां पे उनकी प्राइसिंग डिफरेंट होती है। हम सबको फिक्स डिपॉजिट जो हम बोलते हैं एफडी इशू होती है, बट उसी बैंक के पास जाके म्यूचुअल फंड सीडी इश्यूज कराता है, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बोलते हैं उसको, खाली नाम डिफरेंट है बट रिस्क सेम है, सेम बैंक पे। तो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट पे इंटरेस्ट 1-2% ज्यादा मिल जाता है एफडी से। तो अगर आप इन्वेस्टर हैं डेट फंड में, सेम रिस्क पे और प्रॉब्ली बेटर रिस्क पे, आप रिस्क कम लेके भी उससे ज्यादा रिटर्न कमा सकते हैं। पर थोड़ा डेट फंड आप तभी करें जब किसी के भी थ्रू करें, उसको नॉलेज होनी चाहिए डेट फंड की, अपने रिस्क होती है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अच्छा फाइनेंशियल एडवाइजर की सर्विसेज लें और उसके थ्रू करें। सर जो मार्केट में बहुत फाइनेंशियल एडवाइजर है लेकिन क्वालिटी फाइनेंशियल एडवाइजर मिलना बहुत मुश्किल है, अगर आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर चूज करते हैं तो आपको थोड़ा समय लगाना चाहिए, आपको उसका बैकग्राउंड चेक करना चाहिए, उसकी क्वालिफिकेशन चेक करनी चाहिए और उसकी इंटीग्रिटी लेवल चेक करना चाहिए। प्लीज लोगों से, उसके एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर से पूछें या उसकी वेबसाइट देखें या उसके बारे में थोड़ा सा इंटरनेट पर सर्च कर लें कि इसकी क्रेडिबिलिटी कैसी है, इनकी क्वालिफिकेशन कैसी है, इनकी इंटीग्रिटी लेवल कैसा है,
तब आप उनके साथ जाएं फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ। फाइनेंशियल एडवाइजर एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है आपकी लाइफ में। अगर एक आपको अच्छा फाइनेंशियल एडवाइजर मिलेगा तो आपके पैसे को प्रोटेक्ट करके रखेगा और ग्रोथ आपको बेटर देगा। इक्विटी मार्केट में हम क्या कर सकते हैं कि इक्विटी मार्केट अभी बहुत अंडरवैल्यूड है, पर अभी जो एडवाइस इन्वेस्टमेंट की वो खाली ब्लू चिप म्यूचुअल फंड्स में या ब्लू चिप स्टॉक्स में ही करें। ब्लू चिप होते हैं जो टॉप 50-60 कंपनीज होती हैं, वो नोन नेम है जिसको हम सभी जानते हैं। ITC हो गया, हिंदुस्तान लीवर हो गया, TCS हो गया, HDFC बैंक हो गया, SBI हो गया, इस तरह के नाम जो नोन वेल नोन है हमें, टॉप कंपनीज देश की 50-60-70 टॉप कंपनी, ब्लू चिप फंड उसी में इन्वेस्ट करते हैं। इस समय हमें कभी भी रिस्की स्टॉक्स में नहीं जाना चाहिए क्योंकि ब्लू चिप भी काफी अच्छे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, इसकी कोई जरूरत नहीं है एडिशनल रिस्क लेने। रिटायरीज के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि हमें बैलेंस एडवांटेज फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और बैलेंस एडवांटेज फंड एक थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है, बैलेंस एडवांटेज या डायनेमिक इक्विटी फंड भी बोलते हैं। तो इसमें एक डेट और इक्विटी का मिक्स होता है और फंड मैनेजर समय समय पर मार्केट की स्थिति को देखते हुए उनका रेशियो चेंज करता है। तो अभी जब हम 2 महीने पहले जब मार्केट काफी हाई लेवल पे था तब 40-45% था इक्विटी का प्रोशन, तो जिन लोगों का इन्वेस्टमेंट था उनको उतना लॉस नहीं हुआ जितना मार्केट में लॉस हुआ है। लेकिन इस समय सभी फंड मैनेजर ने काफी बढ़ा दिया है अपना वेटेज इक्विटी, क्योंकि मार्केट गिर चुका है, उन्होंने सस्ते में इक्विटी खरीदी है और मार्केट यहाँ से बढ़ेगा तो ये फंड काफी अच्छे रिटर्न देंगे। तो ये आप इस रिटायरीज के लिए अच्छे फंड है। अगर आप 1.5-2 साल का पेशेंस रख सकते हैं तो ये फंड बहुत सेफ है, डाउनसाइड प्रोटेक्ट करके रखते हैं और अपसाइड में ठीक ठाक अच्छा खासा रिटर्न देते हैं। एक इक्विटी फंड जितना नहीं देते हैं लेकिन काफी अच्छा देते हैं, लेकिन गिरते समय बहुत ज्यादा संभाल के रखते हैं। मैं थोड़ा सा कंजर्वेटिव मैं खुद भी हूँ, इसलिए मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि पूरे 100% इक्विटी फंड में जाने के बजाय आप लोग बैलेंस एडवांटेज फंड या इक्विटी सेवर फंड्स में चाहिए। इक्विटी सेवर फंड में इक्विटी का रेशियो 20-30% ही रहता है नॉर्मल बेसिस पे, बाकी डेट होता है 20-40% के बीच में होता है, तो ये भी काफी आपके पैसे को प्रोटेक्ट करके रखता है। पर इस समय इन्वेस्टमेंट के लिए आपको कम से कम 1.5-2 साल का आउटलुक रखना चाहिए। इमीडिएट इंस्टेंट रिटर्न अवेलेबल नहीं है मार्केट में अगर आप चाहते। दिस इज ऑल फ्रॉम माई साइड, आई विल बी वेरी हैप्पी टू आंसर क्वेश्चन। मेरे कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर अवेलेबल है। I'll just stop sharing my. I can share the screen if somebody has a question. Please, I can take those questions. Thank you so much, Mr. Abdesh. Thank you. Very simply put in a very understandable language. धन्यवाद. And you know, it's like. The bare basics आपने इस तरह से समझाया कि I think it will be clear to everyone. But anybody who feels जैसा इंसान समझ सकता है तो जिसको finances कोई वो नहीं है, so I think anybody would be able to because I really do not have too much of knowledge about the finances. Of course, ये सब learned है, they'll have you know. More questions to ask. Anybody who would like to, you know, ask him something? Yes, Mr. Bhamri, please unmute. Please unmute yourself, Mr. Bhamri. Okay. Can you listen to me now? हाँ जी, we can. हाँ sir, बिल्कुल loud and clear. अच्छा, बताइए. हाँ, Mr. Avdesh ji, thank you very much for making it very simple. धन्यवाद sir. Thank you. हाँ, मैं हाँ मेरा एक question था कि हमारा जो public provident fund में पैसा होता है. जी sir. उसको जैसे 15 साल हो गए तो हमने 5 साल एक्सटेंड कर दिया, ठीक है सर। हाँ, तो अब वो 5 साल भी हो गए तो व्हाट डू यू एडवाइस, शुड वी इन्वेस्ट फर्दर इन द सेम 5 साल और एक्सटेंड करें या डिफरेंट जैसा आप बता रहे हो उसमें इन्वेस्ट करें? सर देखिए, ये थोड़ा सा इंडिविजुअल डिस्कशन है लेकिन मैं कोशिश करता हूँ आपका क्वेश्चन आंसर करने की। तो अगर वो पैसा आपको चाहिए नहीं अभी, ठीक है, आपको नहीं चाहिए, आप ये आपकी इनकम के लिए जरूरी नहीं है और ये आपका हो सकता है आपने नेक्स्ट जनरेशन के लिए रखा हो या आपने जस्ट इमरजेंसी मनी ऐसा कुछ रख दिया हो, तो आप उस इसको एक्सटेंड कर सकते हैं अगर आपको टैक्स बेनिफिट होता है। तो अगर आपको टैक्स बेनिफिट नहीं है तो फिर मत करिए, क्योंकि इतना रिटर्न आपको डेट फंड में मिल जाएगा लेकिन डेट फंड में आपको टैक्स बेनिफिट नहीं मिलते हैं। जो टैक्स बेनिफिट थोड़े डिफरेंट होते हैं सर, वो एक अलग टॉपिक है, बड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करना पड़ेगा मुझे। लेकिन अगर आपको टैक्स बेनिफिट मिल रहा है तो आप और आपको बिल्कुल आप श्योर हैं कि आपको 5 साल पैसे की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पैसा आप निकाल भी नहीं सकते हैं,
अब कम से कम 3 साल तो नहीं निकाल पाएंगे, तब आप इसको पीपीएफ में डाल दीजिए। ठीक है अभिदेश भाई, मैं अविनाश बोल रहा हूँ। Sorry, you can come on the main screen. I think we can stop sharing this and stop sharing this. Hanji, we'll just have you on the screen, so it'll be easier for people to just ask you questions. I'm little new share. Stop sharing. New you just Hanji, just press that share screen on top. You will find that stop share. इस टाइम पे हमारी जो सेविंग्स है जनरली तो खत्म हो चुकी हुई है, थोड़ा बहुत सेविंग पड़ा हुआ है, थोड़े बहुत सेविंग को स्पेशली एट दिस पर्टिकुलर एज व्हेन यू आर जस्ट टचिंग अबाउट 80 इयर्स, तो इस टाइम पे हम लोग को क्या करना चाहिए, हाउ वी शुड बी एबल टू गो अबाउट इट। सर आप कोई टैक्स लायबिलिटी आपकी बनती है बाय एनी चांस? नहीं, लायबिलिटी वगैरह कोई नहीं है, बिल्कुल एब्सोल्युटली नो लायबिलिटी। सर टैक्स पे करना पड़ता है क्या आपको? टैक्स तो हाँ, पेंशन पे है, वो ये पे करते ही है। आपको सर जो सेविंग है आपकी, क्या आपको रेगुलर एक्सपेंसेस के लिए उसकी जरूरत पड़ती है? वो हमारी जैसे पेंशन आती है, पेंशन इज द इनकम दैट वी गेट इट। अच्छा, तो अभी तो फिलहाल ऐसा है कि जितना लॉकडाउन के पीरियड में तो जितना पैसा आता है तो थोड़े खुले तरीके से खर्च कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, ताकि हेल्दी फूड जैसे हमारे डाइटिशियन बताती रहते, तो वी ट्राई टू गो फॉर द बेस्ट ऑफ फूड टू कीप आवर हेल्थ। तो मैं सर यही जानना चाहता था कि लेट्स से अगर आपके पास 20 लाख अगर आपकी सेविंग में है इस टाइम पे, और आपके बच्चे भी हैं, और दे ऑल सेटल्ड, तो वो जो 20 लाख है हमको जैसे इंश्योरेंस का जरूरत नहीं है, क्योंकि वी आर वेल कवर्ड, मेडिकली वी आर कवर्ड, अपना सब कुछ एवरीथिंग अवेलेबल, तो वी डोंट वांट टू लीव दिस मनी फॉर नथिंग। और इन्वेस्ट करूं तो किसके लिए करूं? That also they doesn't seem to be advantage to me. तो आपको क्या लगा? मतलब ऐसे ऐसे पर्सनल थिंग नो? ऐसा नहीं है सर। सर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मेबी नो फिफ्थ अराउंड से 40-50% ऑफ दिस मनी कैन बी पुट इन सम डेट फंड्स। डेट थोड़े लॉक्ड अप डेट फंड्स में है, और इस डेट फंड से आप एक मंथली विड्रॉल कर सकते हैं जो आपको चाहिए। तो अगर आपको लगता है कि आपको 10,000 रुपए एडिशनल चाहिए पर मंथ अपने खर्चों के लिए, तो आप डेट फंड से 10,000 रुपए विड्रॉ कर, मतलब आप इन्वेस्ट कर दीजिए डेट फंड में, पर मंथ विड्रॉल वो फैसिलिटीज अवेलेबल होती है। और 50% ऑफ मनी आप इक्विटी सेवर और बैलेंस एडवांटेज टाइप के फंड में रखते हैं, जो आप अगर जरूरत पड़ेगी तो 1.5-2 साल बाद आप उसमें से पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो थोड़ा पैसा हम शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म के लिए रखें 2 साल के आउटलुक से, और थोड़ा पैसा हम थोड़ा लॉन्गर टर्म के लिए रखते हैं। तो फिर आपको अगर मंथली आपको जो भी विड्रॉल की जरूरत पड़ती है, आप एक प्लान कर लें कि आपको अगले 1-2 साल में कितने पैसे चाहिएंगे पर मंथ, इससे उतना पैसा हम इससे विड्रॉ कर लें, और उसके बाद जो पैसे चाहिएंगे वो बाकी जो फंड से उससे विड्रॉ कर लें। इससे आपका रिस्क भी मैनेज रहेगी, हम बहुत ज्यादा रिस्क नहीं ले रहे हैं सर, और हमारा रिटर्न भी ठीक ठाक रहेगा, मंथली अपना खर्चे वगैरह चला सकते हैं। बट आई विल स्टिल सजेस्ट कि सर आप एक जब हम फंड चूज कर रहे हैं तो आप प्लीज एक फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लीजिए, जिसकी इंटीग्रिटी अच्छी हो, जिसकी क्वालिफिकेशन अच्छी हो, तब आप फंड चूज करें सर। अदरवाइज आप कहीं गलत फंड में चले गए बिना नॉलेज के, थोड़ा सा आपको सर नुकसान हो जाएगा, वो मैं नहीं चाहूंगा। नहीं, मैं इन्वेस्ट का मतलब ये कहने का है कि जैसे हमारी एज अगर मान लो 80 साल हो गई अभी, जी सर, हमारा बाहर आना जाना थोड़ा सा बंद है, ठीक है ना, वो तो सर सबका बंद है। अब तो फाइनेंशियल एडवाइजर को लेना, किसी बैंक पे जाना, पेपर बनाना, फाइनेंशियल एडवाइजर जैसे वो बनाओ, कई एप्लीकेशन वगैरह करनी, सर आज की डेट में प्रोसेस, घर बैठे कोई ऐसी स्कीम हो कि जिससे आपका पैसा भी बढ़ता रहे, और यू डोंट हैव टू गो एनीवेयर सर, सारे बैठ के लैपटॉप पे बैठे हुए यू आर एबल टू प्रॉब्ली इंक्रीज ऑन योर, सर ये सारी चीजें घर बैठे होती हैं और लैपटॉप पे और फोन पे हो जाती हैं जो मैंने बताई हैं आपको। आपको एक्चुअली कहीं जाने की जरूरत नहीं है, और जैसे आप मुझसे बात कर रहे हैं आप फाइनेंशियल एडवाइजर से भी ऐसे ही जूम कॉल पे फोन पे बात कर सकते हैं सर, और जब भी एक सिचुएशन परमिट होगी तो वन कैन मीट ऑल्सो, लेकिन इससे कोई भी रुकावट नहीं है किसी भी तरह के काम इस समय, जो भी मैंने आपको बताया रिमोटली पॉसिबल। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। जी मिस्टर अविनाश, यू वर आस्किंग अ क्वेश्चन। अवधेश भाई सर, तो मेरे बड़े भाई का नाम अवधेश है।
So nice, sir. Thank you so much. खाली W के बजाय V लिखते हैं, आप W लिखते हैं जी सर. दूसरी चीज, ये पूरे कोरोना वायरस का जो इतना लॉकडाउन हुआ है, ये पहली बार किसी फाइनेंशियल एनालिसिस ने इतनी बढ़िया तरीके से ये समझाया है कि हम लोग डूब नहीं गए. मतलब एवरीवेयर न्यूज विच वी आर गेटिंग इज वी आर इन अ स्टेट क्राइसिस, क्या होगा, गरीब लोग मर जाएंगे, सब पॉलिटिकली हुआ. तो आपने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया. धन्यवाद सर, थैंक यू सो मच. और मेरी फीलिंग थोड़ा डिफरेंट होती है. एक अभी हमारे दोस्त ने बात की कि पीपीएफ में उन्होंने 15 साल किया, फिर 5 और कर लिया. जी सर. तो मैंने भी यही किया, वो मेरा अगली साल 20 years complete होगा. तो मैं ये सोच के इस एज पे हमने जो पैसा किया है वो हम एंजॉय करें. बिल्कुल सर, करना चाहिए. आई डोंट वांट टू स्पेंड इट ऑन अदर पीपल. हमारे हमारे पेरेंट्स ने हमको एक पैसा नहीं दिया ना हमने ससुराल से लिया. हमारे बच्चे जो हैं सब आराम से खूब घूम रहे हैं. इंस्टेड ऑफ फीलिंग जो मेरे पास पैसा है तो मैं बच्चों को दूंगा, तो उनको चाहिए ही नहीं. बिल्कुल मत दीजिए सर. और हम कब तक हैं? हाँ. तब तक जिंदा हैं, जब तक हैं तब एंजॉय कर रहे हैं. कर्नल पुरी साहब तो इतने खुश हैं और उनके चेहरे से लग रहा है कि वो अभी उनको 20 साल 20 रन और बनाना है सर. हम लोग थैंक यू सर. थैंक यू सर. जब तक लाइफ को एंजॉय जरूर करना चाहिए. आप बहुत करें सर. कोई ऐसा, एक तो फाइनेंशियल चीजें हमको समझने, मैं इंजीनियर हूँ बाय प्रोफेशन, लेकिन फाइनेंस समझने में जरा देर होती है. लेकिन जब ऋतु जी ने कह दिया सबको समझ में आ गया, इतनी अच्छी तरीके से आपने बताया कि सर जो पैसा है, अगर कोई ऐसा स्कीम हो ही नहीं सकता वर्ल्ड में कि कल आपको ज्यादा पैसे मिल जाए जिसमें रिस्क ना हो. नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है सर. कोई बोल रहा है तो फिर वो सबसे तो गलत है सर. मतलब हम 100 को 200 कर दें तो हो सकता है कि 100 से 80 हो जाए. बिल्कुल 100% होगा. तो अगर हमें 200 चाहिए नहीं तो जो 100 है एंजॉय करो. ये लॉकडाउन में तो इतना फल कभी खाए नहीं. इतना अच्छा एरोबिक प्रोग्राम और एक्सरसाइज प्रोग्राम दिया कि हम लोग तबीयत खुश हो जाती है सुबह से शाम. ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है. वेरी वेल, यू हैव एक्सप्लेन्ड इट वेरी एनालिटिकली. आई एम वेरी प्राउड परदेश भाई दैट यू मेड अस फील मोर कॉन्फिडेंट. नॉट हेलो. हाँ सर, देखिए इसके साथ एक क्वेश्चन और मेरा आता है. जैसे कोरोना के टाइम के ऊपर प्राइम मिनिस्टर का रिलीफ फंड है, डोनेशन करना जो है इस टाइम के ऊपर, ऑल्दो मतलब हमारी रिस्पांसिबिलिटी तो बनती है, वी शुड डोनेट, शुड गो द मनी शुड गो टू द नो पुअर पीपल दे. तो डोनेशन करना जो है वो आपके ख्याल से ठीक है? कॉन्शियस तो आपको कहती है कि करना चाहिए, बट इज द गवर्नमेंट नॉट इन द पोजीशन टू प्रॉपर्ली लुक आफ्टर थिंग्स? व्हाई डू दे नीड एनी डोनेशन फ्रॉम अस? जो हमारी हार्ड एंड मनी है, पेंशन है, वो पेंशन तो बेसिकली फॉर अस टू यू नो यूटिलाइज इट एंड नॉट टू यू नो डोनेट टू द गवर्नमेंट टू फॉर द पीपल और समथिंग. दे आपका क्या व्यू है इसके ऊपर? डोनेशन करना चाहिए कि डोनेशन नहीं करना चाहिए, स्पेशली फॉर द रिटायरीज हैं जो पेंशन पे जी रहे हैं? बिल्कुल सर, देखिए ये बहुत ही इंडिविजुअल मैटर है, ऐसा मुश्किल है सर कमेंट करना. पर तभी पूछा तो ठीक है. मेरे ख्याल से मैं पर्सनली समझता हूँ कि सर थोड़ा बहुत हमें जरूर डोनेशन करना चाहिए, लेकिन हमें उतना ही करना चाहिए जितना हमें डिस्कम्फर्ट नहीं दे रहा है. ऐसा नहीं कि हम अपने ऊपर सेक्रीफाइस करके बहुत ज्यादा डोनेशन करें, लेकिन थोड़ा सा हम जिस भी एज में हो, चाहे हम रिटायरी हों, चाहे वर्किंग हों, चाहे हम यंग प्रोफेशनल हों, हमें देश के लिए थोड़ा रिस्पॉन्सिबल तो हम सभी हैं. तो अभी भी नो हमारा मतलब ठीक है, गवर्नमेंट इज डूइंग इट बिट, बट अभी भी हमारे देश में इतने रिसोर्सेज नहीं है कि, और हमारी पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, गवर्नमेंट पूरा 100% गवर्नमेंट पे छोड़ देना ठीक नहीं होगा. गवर्नमेंट 80-90% बर्डन गवर्नमेंट उठाएगी. तो छोटा मोटा कंट्रीब्यूशन हम लोग कर दें तो इसमें कोई बुराई नहीं. तो कभी कभी ये लगता है कि डोनेशन जो है यूटिलाइज ठीक नहीं होता है बाय द गवर्नमेंट, इट गोज टू द रॉन्ग पीपल देयर. हाँ सर, हो सकता है सर, मैं आपकी बात मानता हूँ, हो सकता है जितना आप देते हो. इसलिए थोड़ा सा हमारा मन जो है ना थोड़ा कहता है कि इट इज बेटर टू गिव इट डायरेक्ट टू द यू नो पुअर पीपल देन गोइंग थ्रू द चैनल्स एंड देन गोइंग. वो भी ठीक है सर, नॉट नेसेसरी दैट वी ओनली गिव टू गवर्नमेंट, हम किसी तरह कंट्रीब्यूट करें. अब वो चाहे आप गवर्नमेंट को देके करें या डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन करें, कुछ आप कंट्रीब्यूट करें. मैं ये नहीं कहता आपकी खाली गवर्नमेंट को दें, आप कुछ ना कुछ जरूर कंट्रीब्यूट करें, ये मेरा. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सर. एक क्वेश्चन, एक इनके आपके पहले एक सज्जन थे सर जो
बोल रहे थे अबाउट सिचुएशन, तो मैं एक और सर थोड़ी होपफुल चीजें बताना चाहूंगा इस ग्रुप को. मैं थोड़ा कंजर्वेटिव हूँ इसलिए मैं बोलने में भी थोड़ा कंजर्वेटिव होता हूँ और मैं बहुत ज्यादा होप क्रिएट नहीं करता हूँ. लेकिन एक बहुत अच्छी बात हुई है और जो शायद ट्रेंड होगा देश पूरी दुनिया में, जापान ने 20% पैकेज डिक्लेयर किया अपनी जीडीपी का अपनी इकोनॉमी को प्रोटेक्ट करने के लिए. और उन्होंने एक बहुत अच्छी चीज सर बोली है, उन्होंने अपनी इंडस्ट्री को इंसेंटिवाइज किया है चाइना से मूव आउट करने के लिए. तो उन्होंने काफी अच्छा इंसेंटिव डिक्लेयर किया है, इफ यू वांट टू कम बैक टू जापान. हेलो, हां, इफ यू वांट टू कम बैक टू जापान बहुत अच्छा इंसेंटिव है. बट इवन इफ यू वांट टू मूव आउट फ्रॉम चाइना एंड एस्टैब्लिश इन सम अदर कंट्री, तब भी जापान गवर्नमेंट मैन्युफैक्चरिंग को इंसेंटिव प्रोवाइड कर रही है. सर इसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ मेरे हमारे पास आ जाएगा, लेकिन आप सब लोग बहुत एक्सपीरियंस आप लोग समझ सकते हैं सर इसमें कौन सा कंट्री किस पोजीशन में है अल्टरनेटिव प्रोवाइड करने के लिए, तो उसी को बेनिफिट होगा. और कोई सर किसी का प्रश्न हो तो मुझे खुशी होगी आंसर करके. Anybody who would like to just clarify any doubts, ask him anything else. He has a lot of experience. Hello. Can you hear me? Hello. Mr. Datta, yes, we can hear you. Actually, I have two questions. Hanji. Number one, Lakdus ji, jab crude oil price $60 se $25-$30 pe aa gaye, par hame individually उसका बेनिफिट तो नहीं हो रहा बिकॉज टैक्सेस उतना डबल है. अगर आप पेट्रोल प्राइस देखें, डीजल प्राइस देखें, तो उसमें कुछ फर्क नहीं है. राइट सर, बिल्कुल. ओके, सो लेट मी एक्सप्लेन सर दिस. सी व्हाट हैज हैपेंड, वन इज दैट ड्रॉप इन क्रूड प्राइस इज नॉट अ टोटल डायरेक्ट ट्रांसमिशन. व्हाट हैपेंस, क्रूड इंपोर्ट क्रूड ऑयल एंड रिफाइन इन आवर ओन कंट्री. सो वी हैव लॉट ऑफ रिफाइनरीज, यू विल नो रिलायंस इज अ रिफाइनरी, Indian Oil has a refinery, ITPP, Bharat Petroleum, all of them have refinery. So there is a refinery cost. So $10 drop doesn't mean that $10, you know, directly in that proportion this will come. The refining cost still remains same. The raw material has become cheaper. Okay. Transportation cost of raw material also remains same. So, okay, that is one. Secondly, what has happened, sir? Government has increased the excise of 3 rupees. So government is also taking the advantage. Government is seeing that, you know, I'm losing revenue because of this drop. There will be lesser tax revenue to government. So government is trying to make up from here. So what happens is, see, directly or indirectly, the benefit does come to people. The only thing is this, it's not coming in crude oil prices, but you will see the government finances will be stronger. Then government will be able to spend on the country. Government will be able to provide to industry, to people. Government is also, you know, a lot of you are investing in small saving instrument. Like FD. Bankrupt, sir. Sorry? After all. But government is not as rich as we want it to be. जिंदगी में tax pay किया है, अभी भी हमसे ही पूछते हैं. And second thing, आप देखिए, as senior citizens, there is no package for senior citizens in India, क्योंकि हमारे पास pension नहीं है. Pensioners चलिए ठीक है, pension नहीं है. Only through savings. उसको FD, debt from, जिसको जितना समझ में आता है वो कर. और senior citizens जो इसी में खाते हैं, चलाते हैं, उनके लिए गवर्नमेंट का कोई पैकेज नहीं है. सर आई डू एग्री विद यू, नो सीनियर सिटीजन के लिए थोड़ा सा इस सिचुएशन में उनको लॉस होता है, क्योंकि इंटरेस्ट इनकम भी आपकी कम हो जाती है. इंटरेस्ट रेट ड्रॉप हुए तो आपकी इंटरेस्ट इनकम भी कम हो जाती है. तो सर सिचुएशन ऐसी है, थोड़ा सा आपको नुकसान होता है. गवर्नमेंट गिव्स यू सर्टेन एडवांटेज इन द सेंस दैट सीनियर सिटीजन अर्न स्लाइटली मोर इंटरेस्ट रेट, बट आई एम नॉट सेइंग दैट इज गुड इनफ टू टेक केयर. यू आर एट लिटिल डिसएडवांटेज, यू नो, आई डू अंडरस्टैंड दिस, बट you know, it's I mean, there is no free medical package or something should be there at least in this stage. It is available to people at a lower class. It's available for 2/3 population, but all of you are above that 2/3 population. We are in top 5-7% population probably, so lower 2/3 population does get it. But I know that, you know, government is not very you know, it's not very friendly, probably it's not its priorities. I'm not saying friendly, the priority remains somewhere else. Priority doesn't come to the top 5-10% bracket. अब ये देखिए,
सभी हम सभी 35-40 years job किया है, government को tax दिया है, are earning is tax paid earning, and even then after retirement we are paying. No, I really understand your point of view, sir, and I know that some people are at disadvantage. You are one of them. I can really understand that part. We can do something to break up, but not that fully. Nobody can come. Anyway, thank you so much. Thank you, sir. Nicely. I mean, analyzed and described the things. Thank you so much. Thank you. Right, or koi? Abhay, you have been very articulate and very fluent. Very impressive. Thank you, sir. So, agar aur koi questions nahi hai, so. So I think I will just like to tell Mr. Avdesh that thank you so much for being here. And like everyone said, aapne bahut simply put kara sab kuch and a lot of hope to all the elders. That situation itni kharab nahi hai jitna hum soch rahe hain. And we are not reaching bankruptcy and we still have enough to enjoy ourselves and things will become better. We'll be actually better. I have a strong feeling that after 1 or 2 years we'll be in better situation than what we are. हाँ जी, so definitely like Mr. Avinash also put it across कि सब लोगों को सारी न्यूज़ सुन के यही लग रहा था कि बस अब सब कुछ खत्म है, so आपने जैसे पूरा इकोनॉमी समझाया and you know how things are going to benefit the country and maybe in another year plus things will become normal, but I'm sure थोड़ी सी worries फिर भी रहेंगी and बिल्कुल and especially जिन्होंने FDs में and banks में because I know the older generation always believed more in FDs and provident funds and you know things rather than the mutual funds. ये mutual funds ये आजकल की generation ज़्यादा use करती है. So yes, there has been a little bit of deficit, but like Mr. Avdesh has put it across that it's just a matter of time that things will become better. And so till then, we all just have to enjoy this time. Like Colonel Puri also put it across, ki yes. Humne save karke kya karna hai? Ab jo hai, apne liye kharch karo, apne liye enjoy karo. Yeah. Bacche aage apna sab kar rahe hain. And unlike pehle jo hota tha ki inheritance aage pass karte rahe. So whatever is there, please just enjoy your life. And I'm sure this lockdown will... इन्हें एक बहुत अच्छी चीज कही कि आई एम अ कंजर्वेटिव मैन. नाउ फाइनेंस का जो आदमी होता है वो कंजर्वेटिव ही होता है. अगर एक कंपनी में फाइनेंस मैनेजर सेल्स मैनेजर बन जाए तो कंपनी बिक जाएगी, और सेल्स मैनेजर अगर फाइनेंस मैनेजर बन जाए तो कुछ बिकेगा नहीं. बहुत अच्छा उन्होंने कहा, कंजर्वेटिव. थैंक यू सो मच. हाँ जी बिल्कुल, मुझे के पास ही जाना पड़ेगा बिकॉज मुझे भी लाइक आई सेड फाइनेंसेस की कोई नॉलेज नहीं है. थोड़ा बहुत जो मेरा एफडीज में है, अगर आप कह रहे हो इतना लो चला गया है तो आई शुड आल्सो थिंक ऑफ इन्वेस्टिंग समवेयर एल्स नाउ. सो आई थिंक आई एम गोइंग टू कम टू यू फॉर दैट. सो बट थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. सर आई थिंक ही वांट्स टू आस्क समथिंग. कोई हां, डज ही वांट टू आस्क? आई डोंट नॉट श्योर. Mr. Bhamri, okay, I'm so sorry. I didn't see. I'm so sorry. हाँ, मैं सर रितु जी ये कह रहा था, इनको कहिए कुछ समय बाद फिर आए. जरूर जरूर, आप खुद कहिए. मुझे बहुत खुशी होगी सर, धन्यवाद आपने बुलाया सर. थैंक यू सो मच. सो नहीं, वी वुड लव टू हैव हिम अगेन एंड विद मोर नॉलेज एंड लाइक आई सेड यू नो आई थिंक द ब्यूटी ऑफ दिस होल सेशन वाज द फैक्ट कि बहुत ही यू नो सरल तरीके से इतने उससे समझाया कि यू नो पीपल हु हैव नो नॉलेज हु डोंट अंडरस्टैंड सो मच ऑफ यू नो द ग्राफ्स एंड दिस थिंग दैट थिंग इट काइंड ऑफ केम अक्रॉस वेरी लॉजिकली एंड ऑल. सो थैंक यू सो मच मिस्टर अवधेश फॉर बीइंग हियर एंड वी वुड लव टू हैव यू अगेन लाइक मिस्टर भामरी हैज आल्सो यू नो सेड इट एंड आई एम श्योर ही स्पीक्स फॉर एवरीवन बीइंग एवरीवन ऑन द शो एज ऑफ नाउ एंड your number you have already flashed here, so anybody who requires any kind please, of you know any guidance problem, or any problem. Help anything, please do call him up and like I said, he's running his own organization Moneylogist and he's helping people in you know doing financial planning and helping them in investment and all.
So please feel free to reach out to him. He'll be more than happy to help. And I hope present. Aaj sirf do ya teen ladies thi. एक रितु जी एक क्वेश्चन और इनसे पूछो जाते जाते कि अच्छा फाइनेंशियल एडवाइजर ढूंढने के लिए हमें क्या करना चाहिए. नेट पे देखो वो कोई ना कोई एवरीबॉडी यू नो पेंट्स अ गुड पिक्चर ऑफ हिमसेल्फ नोबडी विल एवर पेंट ए बैड पिक्चर. तो हाउ डू यू रियली कम टू नो ए पर्सन इज गुड आर नॉट गुड दे. अगर हम कहें कि आप अच्छे हो आप ही को रख लेते हैं और हमें कोई ऐसा कैसे रेपुटेशन कैसे इंसान की जाने जाए जो विच शुड बी ट्रू. हाँ सर बिल्कुल सर मैं आपको एक दो तीन पॉइंट है आप चेक कर लीजिए कभी भी. एक तो सर आप जब भी किसी कोई भी देखे ना नेट पे किसी को या आपका अगर करंट कोई कर रहा हो आपके लिए इन्वेस्टमेंट तो आप क्वालिफिकेशन पहले पता करें सर. थोड़ा सा क्वालिफिकेशन होना जरूरी है. कुछ क्वालिफिकेशन फाइनेंस में होनी चाहिए. वो MBA फाइनेंस हो सकते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हो सकते हैं वो CPA हो सकते हैं जो सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर होते हैं वो हो सकते हैं. बट कुछ क्वालिफिकेशन बहुत जरूरी है सर. ठीक है. और एक अच्छे फाइनेंशियल प्लानर को दूसरा आप उसे एक दो क्वेश्चन पूछें. आप उसको डेट मार्केट की समझ बहुत जरूरी है सर. इक्विटी मार्केट लोग हजार लोग हैं जो आके कुछ भी बोलते रहते हैं इक्विटी मार्केट पे सर. और लेकिन आप लोग फाइनेंशियल को डेट मार्केट की समझ में होनी चाहिए. तो आप उससे सर थोड़ा सा डेट मार्केट के बारे में पूछें. आपको उसके आंसर से कॉन्फिडेंस से समझ में आ जाएगा कि इसको पता है कि नहीं पता है. नॉट दैट यू हैव टू नो अबाउट डेट मार्केट बट आप लोग एक्सपीरियंस इनफ हैं उसकी बोली से आपको समझ में आ जाएगा कि इसको कितना कॉन्फिडेंस है डेट मार्केट के बारे में कितनी नॉलेज है. क्या उसके एग्जिस्टिंग क्लाइंट उसके बारे में क्या बोलते हैं. कुछ की साइट्स होती है तो उस पर टेस्टिमनी होती है. क्वालिटी ऑफ क्लाइंट्स क्या है और उसके बारे में क्या बोलते हैं सर. और नो आप अगर सर्च करेंगे तो कई गूगल पे रिव्यूज वगैरह भी आ जाते हैं लोगों के बारे में. अगर आप रिव्यूज वगैरह भी देखेंगे तो थोड़ा सा समझ में आता है. मेरे ख्याल से तीन चार पॉइंट भी आप चेक करेंगे तो काफी. आपको बेस्ट फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं चाहिए आपको अच्छा फाइनेंशियल एडवाइजर चाहिए. लेकिन आप उस पर देख लें कि ये क्वालिफाई हो रहा है कि नहीं. इसकी क्वालिफिकेशन ठीक है इसका बैकग्राउंड वगैरह ठीक है इसने कितने साल से काम कर रहा है तीन चार साल कम से कम स्पेंड किए हैं कि नहीं इसने और इसको डेट मार्केट के बारे में थोड़ी सी समझ है कि ये तीन चार चीज सर आप देखें. थैंक यू सो मच. थैंक यू वंस अगेन मिस्टर अवधेश एंड फॉर क्लैरिफाइंग ऑल द डाउट्स एंड बीइंग हियर ऑन आवर प्लेटफॉर्म एंड वी लुक फॉरवर्ड टू हैविंग वन मोर सेशन विद यू और मे बी मोर. एंड थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन मोर टीवी एंड आई विल सी यू ऑल टुमारो मॉर्निंग एट 8 o'clock फॉर अ फिजियोथेरेपी सेशन एंड 11 o'clock फॉर द डॉक्टर्स टॉक. And 4 o'clock, we have the dietitian session. And 6 o'clock, I meet you all here once again with something new in store for you. So, good night till then. Good night. Thank you very much. Keep safe and keep smiling and be secure today. Okay.